they will gain exposure for 12 months to real life business environment, varied professions and employment opportunities. पांच सालों में बड़ी कंपनीज में इंटर्नशिप मिल पाए युवाओं को, उस पर भी फोकस रहने वाला है। ई कॉमर्स हब पर भी फोकस रहने वाला है, ये ऐलान अभी निर्मला सीतारमण कर रही हैं। जो मौका मिले छात्रों को इसको लेकर इंटर्नशिप की व्यवस्था बड़ी कंपनीज में, और 5,000 प्रति महीने का स्टाइपेंड भी मिलेगा, इसकी भी घोषणा कर रही है। सहायता दी जाएगी कंपनीज को, कंपनीज ये ट्रेनिंग का खर्चा भी उठाएंगी और इंटर्नशिप का 10% खर्च भी कंपनीज उठाएंगी। एंड प्राइवेट सेक्टर बाय बेटर यूजिंग टाउन प्लानिंग स्कीम्स 12 इंडस्ट्रियल पार्क भी बनाने की सोच रखती है सरकार। 100 शहरों में, 100 बड़े शहरों में इंडस्ट्रियल पार्क बनाने की सोच रखती है सरकार, जो सार्वजनिक और प्राइवेट सेक्टर यहाँ इन्वॉल्वमेंट के साथ बेहतर टाउनिंग स्कीम बनाने की भी बात निर्मला सीतारमण कर रही हैं। 12 इंडस्ट्रियल पार्क नेशनल कॉरिडोर के तहत बनाए जाएंगे। रेंटल हाउसिंग with dormitory type accommodation for industrial workers will be किराए के घर जो इंडस्ट्रीज में काम करने वाले वर्कर हैं, रेंटल हाउसिंग उनके लिए dormitory type accommodation रेंटल हाउसिंग इंडस्ट्रियल वर्कर्स विल बी फैसिलिटेटेड इन पीपीपी मोड विद वीजीएफ सपोर्ट एंड कमिटमेंट प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए। शिपिंग इंडस्ट्री ओनरशिप लीजिंग एंड फ्लैगिंग रिफॉर्म्स will be implemented to improve the share of Indian shipping industry and generate more employment. Critical mineral mission. Indian shipping industry mein zyada rozgar badhane par focus hai. Recycling of critical minerals and overseas acquisition of critical mineral assets. Its mandate will include technology development, skilled workforce, extended producer responsibility framework and a suitable financing mechanism. Offshore mining of minerals. Our government will launch the auction of the first tranche of offshore blocks for mining, building on the exploration. मिनरल मिशन की शुरुआत की बात की जा रही है, जिससे जो खनिज है, जो उत्पादन है, इंफ्रास्ट्रक्चर एप्लीकेशंस उत्पादन है, वो बेहतर हो सके। आई प्रपोज डेवलपमेंट ऑफ डीपीआई एप्लीकेशंस एट पॉपुलेशन, सही तरीके से पूंजी उपलब्ध कराने की भी व्यवस्था है। बिजनेस अपॉर्चुनिटीज एंड इनोवेशन बाय द प्राइवेट सेक्टर। दीस आर प्लान्ड। जो विदेश में हमारे ब्लॉक्स हैं उनकी भी माइनिंग इससे सुगम हो सकेगी। एजुकेशन, हेल्थ, लॉ एंड डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी ध्यान देने की बात है। एंड अर्बन गवर्नेंस, integrated technology platform for IBC ecosystem. An integrated technology platform will be set up for improving the outcomes under the insolvency bankruptcy code, for achieving consistency, transparency, timely processing and better oversight for all stakeholders. Voluntary closure of LLPs. The services of the Center for Processing Accelerated Corporate Exit, CPACE, will be extended for voluntary closure of LLPs to reduce information bankruptcy code IBC system banane ki baat bhi kahi ja rahi hai Nirmala Sitaraman ki taraf se, jo isme sabhi hitdharak hain unko fayda mil sake. 1000 companies resulting in direct recovery of 3.3 lakh crore to creditors, 3.3 lakh crore rupees to creditors. In addition, 28,000 cases involving over 10 lakh crore rupees have been disposed of even prior to admission. Appropriate changes to the IBC, reforms and strengthening of the tribunal and appellate tribunals will be initiated to speed up insolvency resolution. Additional tribunals will be established. Out of those, राष्ट्रीय कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल पर भी हम काम कर रहे हैं। लगभग 1,000 कंपनियों से वसूली पर भी हम काम कर रहे हैं।
steps for reforming and strengthening debt recovery tribunals will be taken. Additional tribunals will be established to speed up recovery. Priority 5, urban development. Cities as growth hubs. Working with states, our government will facilitate development of cities as growth hubs. This will be इंसॉल्वेंसी के प्रावधान आगे बढ़ाए जाएंगे, कुछ की अधिसूचना जारी की जाएगी, डेवलपमेंट ऑफ पेरी अर्बन एरियाज यूटिलाइजिंग टाउन प्लानिंग स्कीम्स, क्रिएटिव रीडेवलपमेंट के लिए ट्राइब्यूनल स्थापित किए जाएंगे, क्रिएटिव ब्राउनफील्ड रीडेवलपमेंट ऑफ एग्जिस्टिंग सिटीज से रिकवरी विद अ ट्रांसफॉर्मेटिव इंपैक्ट रफ्तार बढ़ सके, फॉर्मुलेट अ फ्रेमवर्क फॉर एनेबलिंग पॉलिसीज मार्केट बेस्ड मैकेनिज्म, शहरी क्षेत्रों में शहरों को एक विकास के हब के रूप में आगे बढ़ाया जाएगा, ट्रांसिट ओरिएंटेड डेवलपमेंट प्लान्स फॉर 14 लार्ज सिटीज विद अ पॉपुलेशन अबव 30 लाख विल बी फॉर्मुलेटेड, इसमें जो उच्च शहरी क्षेत्र होंगे उन्हें विकसित किया जाएगा, फाइनेंसिंग स्ट्रेटजी, अर्बन हाउसिंग अंडर द पीएम आवास योजना, अर्बन जो मौजूदा शहर हैं अभी हाउसिंग नीड्स ऑफ 1 करोड़ अर्बन पुअर और बेहतर बनाने का काम फैमिलीज विल बी एड्रेस्ड विद एन इन्वेस्टमेंट ऑफ 10 लाख करोड़ रुपीस, दिस विल इंक्लूड द सेंट्रल असिस्टेंस ऑफ 2.2 लाख करोड़ रुपीस इन द नेक्स्ट 5 इयर्स। प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत जो शहरी आवास है उसकी बेहतरी के लिए काम किया जा रहा है, इसके लिए 10 लाख करोड़ रुपए का निवेश इन्वेस्टमेंट का ऐलान मैं करती हूँ। ट्रांसपेरेंट रेंटल हाउसिंग मार्केट्स विद इन 10 लाख तक से बढ़ाकर 20 लाख की जाती है, खाद्य सुरक्षा का भी ध्यान उसमें देते हुए ई-कॉमर्स खाद्य उत्पादों को भी बढ़ावा देने के लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप योजना का ऐलान करना चाहती हूँ। अंडर अ सीमलेस रेगुलेटरी एंड लॉजिस्टिक फ्रेमवर्क किसान अपने उत्पाद अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी बेच पाए, उसके लिए एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की बात जिस पर हमने विचार किया है, इंटर्नशिप इन टॉप कंपनीज, इससे उत्पाद और निर्यात भी बढ़ेगा और वो सब एक ही छत के नीचे हो पाए, इसका भी इंतजाम ये सरकार कर रही है। इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज इन 500 टॉप कंपनीज, कारोबार की सीमा 500 करोड़ से घटाकर 250 करोड़ करने का प्रस्ताव भी मैं पास करती हूँ। They will gain exposure for 12 months to real life business environment, varied professions and employment opportunities. An internship allowance of 5,000 पांच सालों में बड़ी कंपनीज में इंटर्नशिप मिल पाए युवाओं को, इस पर भी फोकस रहने वाला है, ई कॉमर्स हब पर भी फोकस रहने वाला है, ये ऐलान अभी निर्मला सीतारमण कर रही हैं। कंपनीज विल बी एक्सपेक्टेड टू बेयर द ट्रेनिंग, जो मौका मिले छात्रों को इसको लेकर इंटर्नशिप की व्यवस्था बड़ी कंपनीज में, और 5,000 प्रति महीने का स्टाइपेंड भी मिलेगा, इसकी भी घोषणा कर रही है, सहायता दी जाएगी कंपनीज को, इंडस्ट्रियल कंपनीज ये ट्रेनिंग का खर्चा भी उठाएंगी और इंटर्नशिप का 10% खर्च भी कंपनीज उठाएंगी। एंड प्राइवेट सेक्टर बाय बेटर यूजिंग टाउन प्लानिंग स्कीम्स, 12 इंडस्ट्रियल पार्क भी बनाने की सोच रखती है सरकार, also will be sanctioned. 100 बड़े शहरों में इंडस्ट्रियल पार्क बनाने की सोच रखती है सरकार, जो सार्वजनिक और प्राइवेट सेक्टर यहाँ इन्वॉल्वमेंट के साथ बेहतर टाउनिंग स्कीम बनाने की भी बात निर्मला सीतारमण कर रही हैं। 12 इंडस्ट्रियल पार्क नेशनल कॉरिडोर के तहत बनाए जाएंगे। रेंटल हाउसिंग with dormitory type accommodation for industrial workers will be, किराए के घर जो इंडस्ट्रीज में काम करने वाले वर्कर हैं रेंटल हाउसिंग उनके लिए dormitory type accommodation रेंटल हाउसिंग इंडस्ट्रियल वर्कर्स विल बी फैसिलिटेटेड इन पीपीपी मोड विद वीजीएफ सपोर्ट एंड कमिटमेंट प्राइवेट पार्टनरशिप के जरिए। शिपिंग इंडस्ट्री
ownership, leasing and flagging reforms will be implemented to improve the share of Indian shipping industry and generate more employment. Critical mineral mission. Indian shipping industry में ज्यादा रोजगार बढ़ाने पर फोकस है. Recycling of critical minerals and overseas acquisition of critical mineral assets. Its mandate will include technology development, skilled workforce, extended producer responsibility framework and a suitable financing mechanism. Offshore mining of minerals. Our government will launch the auction of the first tranche of offshore blocks for mining, building on the exploration. मिनरल मिशन की शुरुआत की बात की जा रही है, जिससे जो खनिज है, जो उत्पादन है, वो बेहतर हो सके. I propose development of DPI applications at population सही तरीके से पूंजी उपलब्ध कराने की भी व्यवस्था है. Business opportunities and innovation by the private sector. These are जो विदेश में हमारे ब्लॉक्स हैं, उनकी भी माइनिंग इससे सुगम हो सकेगी. Education, health, law and डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी ध्यान देने की बात है. एंड अर्बन गवर्नेंस. इंटीग्रेटेड टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म फॉर आईबीसी इकोसिस्टम. एन इंटीग्रेटेड टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म विल बी सेट अप फॉर इंप्रूविंग द आउटकम्स अंडर द इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड, फॉर अचीविंग कंसिस्टेंसी, ट्रांसपेरेंसी, timely processing and better oversight for all stakeholders. Voluntary closure of LLPs. The services of the Center for Processing Accelerated Corporate Exit, CPACE, will be extended for voluntary closure of LLPs to reduce the closure Code times. Information Bankruptcy Code IBC system banane ki baat bhi kahi ja rahi hai Nirmala Sitaraman ki taraf se. Tribunals. जो इसमें सभी हितधारक हैं उनको फायदा मिल सके. 1000 कंपनीज रिजल्टिंग इन डायरेक्ट रिकवरी ऑफ 3.3 लाख करोड़ टू क्रेडिटर्स. 3.3 लाख करोड़ रुपीस टू क्रेडिटर्स. इन एडिशन 28,000 केसेस इन्वॉल्विंग ओवर 10 लाख करोड़ रुपीस हैव बीन डिस्पोज्ड ऑफ इवन प्रायर टू एडमिशन. अप्रोप्रिएट चेंजेस टू द आईबीसी. Reforms and strengthening of the tribunal and appellate tribunals will be initiated to speed up insolvency resolution. Additional tribunals will be established. Out of those, some will be notified to decide cases exclusively under the Companies Act. Debt recovery. Steps for reforming and strengthening debt recovery tribunals will be taken. Additional tribunals will be established to speed up recovery. Priority 5, urban development. Cities as growth hubs. Working with states, our government will facilitate development of cities as growth hubs. This will be achieved through economic and transit planning and orderly development of peri-urban areas utilizing town planning schemes. ऋण की वसूली के लिए ट्राइब्यूनल स्थापित किए जाएंगे, ब्राउनफील्ड रीडेवलपमेंट ऑफ एग्जिस्टिंग सिटीज से रिकवरी विद अ ट्रांसफॉर्मेटिव इंपैक्ट रफ्तार बढ़ सके. फॉर्मुलेट अ फ्रेमवर्क फॉर एनेबलिंग पॉलिसीज, मार्केट बेस्ड मैकेनिज्म. शहरी क्षेत्रों में शहरों को एक विकास के हब के रूप में आगे बढ़ाया जाएगा. ट्रांसिट ओरिएंटेड डेवलपमेंट प्लान्स फॉर 14 लार्ज सिटीज विद अ पॉपुलेशन अबव 30 लाख will be formulated. इसमें जो उप शहरी क्षेत्र होंगे उन्हें विकसित किया जाएगा. Financing strategy. Urban housing under the PM Awas Yojana. Urban जो मौजूदा शहर हैं अभी housing needs उन्हें फिर से of 1 crore urban poor और बेहतर बनाने का काम किया जाएगा. Will be addressed with an investment of 10 lakh crore rupees. This will include the central assistance of 2.2 lakh crore rupees in the next 5 years. प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत जो शहरी आवास है उसकी बेहतरी के लिए काम किया जा रहा है. Is also envisaged. इसके लिए 10 लाख करोड़ रुपए का निवेश इन्वेस्टमेंट का ऐलान मैं करती हूँ. Rental housing,
ट्रांसपेरेंट रेंटल हाउसिंग मार्केट्स विद इन